हेलो फ्रेंड्स, वेरी वार्म वेलकम टू एलके एकेडमी। आई होप एवरी वन ऑफ यू इज सेफ एंड डूइंग वेल एट योर होम। टुडे वी विल कंटिन्यू विथ आवर करंट अफेयर्स लेक्चर्स। आई होप दैट ऑल ऑफ यू हैव गॉन थ्रू योर प्रीवियस करंट अफेयर्स लेक्चर्स। प्लीज़ बी प्रिपेयर्ड फॉर द अपकमिंग स्टेट एंड सेंट्रल लेवल एग्जामिनेशन। एज द कोरोना केसेस आर डिक्लाइनिंग नाउ, गवर्नमेंट मे टेक द एग्जामिनेशन, द पोस्टपोन्ड एग्जामिनेशन एट each and every weekend. There is a high possibility for that. Okay, let's start with our first topic today, that is related to electoral bonds. Now basically, what is electoral bonds, why the concept of electoral bonds has been brought to our system? So earlier, when the political parties needs funds, the donations are very secretive. So to bring the transparency into the system, electoral bonds has been introduced. So if you want to donate so and so money to any political party in the India, any registered political party in the India, you need to purchase a electoral bonds. Okay, so the electoral bonds worth rupees 695.34 crore were sold during elections to the assemblies of Tamil Nadu, Puducherry, West Bengal, Assam and Kerala. The amount sold was the highest ever for any assembly elections since the scheme started in 2018. तो देखिए, इसको कब introduced किया गया है? इसको introduced किया गया है in 2018. So electoral bonds is a financial instrument for making donation to political party. It is as simple definition as that. अगर आपको चंदा देना है जिसको political parties को, so you have to buy electoral bonds. Apart from electoral bonds, there is no any other system that you can donate. The bonds are issued in multiple of 1,000, 10,000, 1 lakh, 10 lakh and 1 crore without any maximum limit. State Bank of India is authorized to issue and encash these bonds, which are valid for 15 days from the date of issuance. So, dekhiye, kyun State Bank of India ko, that is SBI ko hi kyun iske liye ऑथोराइज्ड बनाया गया है, ताकि इन केस अगर मान लीजिए कभी ज़रूरत पड़ी मनी को ट्रैक करने की, एक तो बैंक के थ्रू ही आप पैसा डोनेट कर पाओगे, सो दैट इज़ ऑब्वियसली अ वाइट मनी, और अगर कभी ज़रूरत पड़ी कि ये पैसा कहाँ से आया है, उसका सोर्स जानने की अगर भी ज़रूरत पड़ी, तो आप इजीली SBI के थ्रू उसका जो सोर्स है और वो कहाँ गया है पैसा और कहाँ से आया है, वो आप इजीली जान पाओगे. दीज बॉन्ड्स आर रिडीमेबल इन द डेजिग्नेटेड अकाउंट ऑफ अ रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टी. पॉलिटिकल पार्टी इज रजिस्टर्ड अंडर सेक्शन 29A ऑफ द रिप्रेजेंटेशन ऑफ द पीपल एक्ट 1951, विच हैव सिक्योर्ड नॉट लेस देन 1% ऑफ द वोट्स इन द लास्ट जनरल इलेक्शन to an assembly or parliament are eligible to open current accounts for redemption of electoral bonds. तो देखिए, मैंने कहा ना कि registered political party होनी चाहिए, और उसमें भी क्या definition है आपकी, which have secured not less than 1% of the votes in the last general election to an assembly or parliament are eligible to open the current accounts for redemption of electoral bonds. Okay, और ये किस एक्ट के तहत काम करेगा? सो इट विल वर्क अंडर रिप्रेजेंटेशन ऑफ द पीपल्स एक्ट 1951. द बॉन्ड्स आर अवेलेबल फॉर परचेज बाय एनी पर्सन हु इज द सिटीजन ऑफ इंडिया और इनकॉर्पोरेटेड और एस्टैब्लिश्ड इन इंडिया फॉर अ पीरियड ऑफ 10 डेज ईच इन द मंथ्स ऑफ जनवरी, अप्रैल, जुलाई एंड अक्टूबर as may be specified by the central government. A person being an individual can buy bonds either singly or jointly with other individuals. Okay, और कौन से मल्टीपल में आप उसको खरीद सकोगे? 1,000 रुपए के मल्टीपल में, 10,000 रुपए के मल्टीपल में, 1 lakh के मल्टीपल में एंड सो ऑन. डोनर्स नेम इज नॉट मैंशनड ऑन द बॉन्ड. देर आर टू की प्रॉब्लम्स विथ इट. वन इज लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी, एज द पब्लिक डू नॉट नो who is giving what to whom and what they are getting in return. To that, only the government through ministries has access to the information. Okay, तो general public को या इसका information नहीं होगा जो power में है, and specifically जो ministry, finance ministry,
एंड होम मिनिस्ट्री कैन एक्सेस ऑल द इंफॉर्मेशन, अदरवाइज नो वन एल्स कैन एक्सेस द इंफॉर्मेशन. तो जिस मेन पर्पज़ से लाया गया था, ट्रांसपेरेंसी के पर्पज़ से, तो वो ट्रांसपेरेंसी ही यहाँ पे हमें लैक होती हुई दिख रही है. हाउएवर द इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया हैज सेड दैट द स्कीम इज़ वन स्टेप फॉरवर्ड कंपेयर टू द ओल्ड सिस्टम ऑफ कैश फंडिंग विच इज़ अनअकाउंटेबल. ऑल्सो रिसेंटली द सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन, द लीड बॉडी फॉर इम्प्लीमेंटिंग द राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट 2005 हैज़ रूल्ड दैट द डिस्क्लोजर ऑफ आइडेंटिटी ऑफ इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम डोनर्स विल नॉट सर्व एनी लार्जर पब्लिक इंटरेस्ट एंड विल वायोलेट प्रोविजन्स ऑफ द एक्ट इट सेल्फ. ओके, तो देखना है कि आगे इसमें गवर्नमेंट किस तरीके से डिसीजन लेती है. इन मेजर डिस्कशन, इलेक्टोरल बॉन्ड्स आर नॉट फुलफिलिंग द पर्पस जिसके लिए उनको लाया गया था. ओके, और जो इन्फॉर्मेशन एक्ट की जो इम्प्लीमेंटिंग कमिटी है, दैट इज CIC, वो भी इसका ऑलरेडी अपोज कर चुकी है. नेक्स्ट जो हमारी टॉपिक है, दैट इज रूरल डेवलपमेंट स्कीम्स. अलग अलग डेवलपमेंट स्कीम्स और स्पेसिफिकली रूरल डेवलपमेंट स्कीम्स जो कि कोरोना पीरियड में, जब जो माइग्रेंट वर्कर्स जो थे वो अपने वर्किंग लोकेशन को छोड़कर जब वापस अपने गांव में गए, राइट, यूपी, बिहार, एमपी, ओडिशा, छत्तीसगढ़, झारखंड जैसे स्टेट में, तो वहाँ पे रूरल डेवलपमेंट स्कीम्स का काफ़ी फ़ायदा ऐसे माइग्रेंट वर्कर्स को होता हुआ दिखा. सो डिस्पाइट द COVID-19 पेंडेमिक, द कंट्री हैज़ विटनेस्ड स्पीड एंड प्रोग्रेस इन वेरियस स्कीम्स अंडर मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट. तो हमें जस्ट वी नीड टू ब्रश इट आउट कि कौन सी ऐसी स्कीम्स थी. जस्ट फॉर रिविजन पर्पज, ऑल दो स्कीम्स आर दी ओल्डर वंस. पहली है महात्मा गांधी नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी एक्ट, दैट इज़ पॉपुलरली नोन एज मनरेगा स्कीम, जो कि लॉन्च की गई थी 2005 में. So the scheme was introduced as a social measure that guarantees the right to work. The Ministry of Rural Development monitors the entire implementation of this scheme in association with state governments. Major objective kya tha is scheme ke? So providing not less than 100 days of unskilled manual work as a guaranteed employment in a financial year to every household in rural areas as per demand, resulting in creation of productive assets of prescribed quality and durability. To minimum 100 दिन की जो रोजगार देने की योजना थी, that is the sole purpose of मनरेगा scheme. मनरेगा assets include farm, ponds, percolation tanks, check dams, road layer, irrigation channels, etc. इन सेक्टर में लोगों को काम दिया जाता था. अदर फीचर्स क्या थे स्कीम के? इट इज़ दी ग्राम सभा एंड ग्राम पंचायत विच अप्रूव्स दी शेल्फ ऑफ दी वर्क अंडर दी मनरेगा एंड फिक्स देयर प्रायोरिटी. सोशल ऑडिट ऑफ मनरेगा वर्क्स इज मैंडेटरी विच लीड टू अकाउंटेबिलिटी एंड ट्रांसपेरेंसी. अचीवमेंट क्या थी? सो फॉर द फिनेंशियल ईयर 21-22, 2.95 करोड़ पर्सन्स हैव बीन ऑफर्ड वर्क, दस कंप्लीटिंग 5.98 लाख असेट्स एंड जनरेटिंग 34.56 करोड़ पर्सन डेज. देखिए कितना बड़ा इम्पैक्ट रूरल एरियाज में, रूरल रीजन में हमें होता हुआ दिखा. सो दिस वॉज दी ऑल अबाउट दी मनरेगा स्कीम. नेक्स्ट इज दीनदयाल अंत्योदय योजना, नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन. इट इज़ अ सेंट्रली स्पॉन्सर्ड प्रोग्राम लॉन्च्ड बाय द मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट इन जून 2011. ऑब्जेक्टिव क्या था इसका? टू एलिमिनेट द रूरल पॉवर्टी थ्रू द प्रमोशन ऑफ मल्टीपल लाइवलीहुड्स एंड इम्प्रूव्ड एक्सेस टू फिनेंशियल सर्विसेज फॉर द रूरल पुअर हाउसहोल्ड अक्रॉस द कंट्री. फंक्शनिंग कैसे होता था? इट इन्वॉल्व्स वर्किंग विद कम्युनिटी इंस्टीट्यूशंस थ्रू कम्युनिटी प्रोफेशनल्स इन द स्पिरिट ऑफ सेल्फ हेल्प विच अ यूनिक प्रपोजिशन ऑफ दीनदयाल अंत्योदय योजना. इट इम्पैक्ट्स द लाइवलीहुड थ्रू यूनिवर्सल सोशल मोबिलाइजेशन बाई इंटर एलिया ऑर्गेनाइजिंग वन वुमन मेंबर फ्रॉम ईच रूरल पुअर हाउस होल्ड टू सेल्फ हेल्प ग्रुप्स, देयर ट्रेनिंग एंड कैपेसिटी बिल्डिंग,
फैसिलिटेटिंग देयर माइक्रो लाइवलीहुड्स प्लान्स एंड अनेबलिंग देम टू इम्प्लीमेंट देयर लाइवलीहुड प्लान्स थ्रू एक्सेसिंग फाइनेंशियल रिसोर्सेज फ्रॉम देयर ओन इंस्टीट्यूशंस एंड दी बैंक्स। तो जो रूरल बैंक्स के थ्रू लोन दिए जाते थे और उनको केपेबल बनाया जाता था वन वूमन फ्रॉम ईच हाउस होल्ड, ताकि वो अपनी जो लाइवलीहुड है उसको अच्छी तरीके से चला सके, और जो अल्टीमेट गोल था दैट इज़ टू डिक्रीज दी पॉवर्टी और एलिमिनेट दी पॉवर्टी। नेक्स्ट इज प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। सो इसको लॉन्च किया गया था 25 दिसंबर 2000, और इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव था कि देश का जो हर गांव है वो नज़दीक के शहर से या नज़दीक के मेन हाईवे से जुड़ा हो। टू प्रोवाइड कनेक्टिविटी बाई वे ऑफ ऑल वेदर रोड टू अनकनेक्टेड हैबिटेशंस। बेनिफिशियरीज कौन से थे इसके? सो अनकनेक्टेड हैबिटेशंस ऑफ डेजिग्नेटेड पॉपुलेशन साइज 500+ इन प्लेन एरियाज एंड 250+ इन नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स, हिमालयन स्टेट्स, डेजर्ट्स एंड ट्राइबल एरियाज एज पर 2001 सेंसस इन द कोर नेटवर्क फॉर अपलिफ्टिंग द सोशियो इकोनॉमिक कंडीशंस ऑफ द रूरल पॉपुलेशन। राइट, आज भी हम देखते हैं कि काफ़ी सारे गांव जो है वो इंटीरियर गांव जो है वो मेन सड़क से जुड़े हुए नहीं होते, मेन हाईवे से जुड़े हुए नहीं होते, और दिस इज़ द प्रूवन फैक्ट कि जब आप रोड स्ट्रक्चर अपना जो कंट्री का है उसको जब आप डेवलप करोगे सो ऑटोमेटिकली दी उसके आसपास की जो इकोनॉमिक एक्टिविटी है वो धीरे धीरे क्या होगी, बढ़ेगी। अचीवमेंट्स क्या है? सो हाईएस्ट लेंथ ऑफ रोड हैज़ बीन कंप्लीटेड अंडर प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना इन द कंपेरेबल पीरियड ओवर द लास्ट 3 ईयर्स। ओके, सो ये भी काफ़ी अच्छा आउटकम देती हुई हमें दिख रही है। नेक्स्ट इज प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण टू प्रोवाइड द शेल्टर टू द पुअरली पीपल टू अचीव द ऑब्जेक्टिव ऑफ हाउसिंग फॉर ऑल बाई 2022। तो प्राइम मिनिस्टर का ये एम है कि देश में हर इंसान के पास अपना घर होना चाहिए बाई 2022। द अर्स्टवाइल रूरल हाउसिंग स्कीम इंदिरा आवास योजना वॉज रिस्ट्रक्चर्ड टू प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण विथ इफेक्ट फ्रॉम 1 अप्रैल 2016। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था? टू हेल्प रूरल पीपल बिलो द पॉवर्टी लाइन इन कंस्ट्रक्शन ऑफ ड्वेलिंग यूनिट्स एंड अपग्रेडेशन ऑफ एग्जिस्टिंग अनसर्विसेबल कच्चा हाउसेज बाई प्रोवाइडिंग असिस्टेंस इन द फॉर्म ऑफ अ फुल ग्रांट। तो जिसके जो कच्चे हाउसेज में रह रहे हैं उनको क्या किया जाएगा, ग्रांट दी जाएगी ताकि वो अपना एक पक्का घर बना सकें। बेनिफिशियरीज कौन से हैं? सो पीपल बिलोंगिंग टू एससीज और एसटीज, फ्रीड बॉन्डेड लेबरर्स एंड नॉन एस सी एस टीज कैटेगरीज, विडोड और नेक्स्ट ऑफ कीन ऑफ डिफेंस पर्सनल किल्ड इन एक्शन, एक्स सर्विसमैन एंड रिटायर्ड मेंबर्स ऑफ द पैरामिलिट्री फोर्सेज, डिसेबल्ड पर्सन्स एंड माइनॉरिटीज। बेनिफिशियरीज आर चोजन अकॉर्डिंग टू डाटा टेकन फ्रॉम सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसिस ऑफ 2011। अचीवमेंट्स क्या है? सो हाइएस्ट एक्सपेंडिचर अमाउंटिंग ₹5,854 crore इन फिनेंशियल ईयर 2021-2022, डबल देन द फिनेंशियल ईयर 2021 इन द कंपेरेबल पीरियड। ओके, सो दीज आर सम ऑफ द की योजनाज और की स्कीम्स ऑफ द गवर्नमेंट दैट इज हेल्पिंग द रूरल इकोनॉमी इन दिस डार्क पीरियड। नेक्स्ट जो हमारी स्कीम है दैट इज पीएम किसान। सो वाई पीएम किसान इज़ इन न्यूज़? बिकॉज इन जब किसान आंदोलन चल रहा है, ओके, दिल्ली में और दिल्ली के आसपास के रीजन में, उस टाइम पे बाय डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र प्राइम मिनिस्टर ने एक जो पीएम किसान की जो अमाउंट है वो लैक्स ऑफ फार्मर्स को डायरेक्ट उनके अकाउंट्स में पहुंचाई है। सो रिसेंटली द प्राइम मिनिस्टर रिलीज्ड द 8th इंस्टॉलमेंट ऑफ फिनेंशियल बेनिफिट अंडर प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि। क्या है ये स्कीम? सो अंडर द स्कीम द सेंटर ट्रांसफर्स एन अमाउंट ऑफ ₹6,000 पर ईयर इन 3 इक्वल इंस्टॉलमेंट्स डायरेक्टली इन टू द बैंक अकाउंट्स ऑफ ऑल लैंड होल्डिंग फार्मर्स इररिस्पेक्टिव ऑफ द साइज ऑफ देयर लैंड होल्डिंग। इट वॉज लॉन्च्ड इन फेब्रुवरी 2019। फंडिंग एंड इम्प्लीमेंटेशन कौन देगा? सो इट इज़ अ सेंट्रल सेक्टर स्कीम विथ 100% फंडिंग फ्रॉम द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया।
इट इज़ बीइंग इम्प्लीमेंटेड बाय द मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर एंड फार्मर्स वेलफेयर। आइडेंटिफिकेशन ऑफ बेनिफिशियरीज कैसे होगा? सो द एंटायर रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ आइडेंटिफिकेशन ऑफ बेनिफिशियरीज फार्मर्स रेस्ट्स विद स्टेट एंड यूनियन टेरिटरीज गवर्नमेंट्स। तो स्टेट जो लिस्ट भेजेगी सेंट्रल गवर्नमेंट को, उसके हिसाब से सेंट्रल गवर्नमेंट ये पैसा किसानों के खाते में पहुंचाएगी। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था? सो टू सप्लीमेंट द फिनेंशियल नीड्स ऑफ द स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स इन प्रोक्योरिंग वेरियस इनपुट्स टू एंश्योर प्रॉपर क्रॉप हेल्थ एंड अप्रोप्रिएट यील्ड्स कॉमेंसुरेट विद द एंटिसिपेटेड फार्म इनकम एट द एंड ऑफ ईच क्रॉप साइकिल टू प्रोटेक्ट them from falling into clutches of money lenders for meeting such expenses and ensure their continuance in the farming activities। तो लोन लेने की जो प्रक्रिया है उससे हटकर अगर उनको थोड़ा एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल सके तो उसके लिए ये स्कीम बेसिकली लाई गई थी। और प्राइम मिनिस्टर का और एक विजनरी आइडिया जो है, दैट इज़ बाई 2024 एवरी फार्मर शुड हैव द डबल इनकम। तो ये भी उसमें एक काम करेगा, हेल्प करेगा, कंट्रीब्यूट करेगा। नेक्स्ट इज़ पीएम किसान मोबाइल एप्लीकेशन। सो द प्राइम मिनिस्टर किसान मोबाइल एप्लीकेशन डेवलप्ड एंड डिजाइंड बाय द नेशनल इन्फॉर्मेटिक सेंटर पॉपुलरली नोन एज NIC इन कोलोबरेशन विद द मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हैज़ बीन लॉन्च्ड। द फार्मर्स कैन व्यू द स्टेटस ऑफ देयर एप्लीकेशन, अपडेट और कैरी आउट करेक्शंस ऑफ देयर आधार कार्ड्स एंड ऑल्सो चेक द हिस्ट्री ऑफ क्रेडिट्स टू देयर बैंक अकाउंट्स। ओके, सो क्योंकि इसमें कोई मिडल मैन नहीं है तो 2000 रुपये अगर सेंट्रल गवर्नमेंट ट्रांसफ़र करती है, पूरे के पूरे 2000 रुपये विद इन द फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड्स जो बेनिफिशियरी फार्मर है उसके अकाउंट में पहुँच जाएंगे। नेक्स्ट अगेन वी विल टॉक अबाउट द साइक्लोन एंड इन दिस वीक वी आर टॉकिंग अबाउट साइक्लोन यास विच हैज़ अफेक्टेड वेस्ट बंगाल एंड ओरिसा इन लास्ट वीक। सो रिसेंटली साइक्लोन यास मेड लैंडफॉल एट साउथ ऑफ बालासोर इन ओडिशा। अर्लियर अनदर साइक्लोन स्ट्रॉम नेम्ड साइक्लोन ताउते हैड affected the Indian states of Kerala, Gujarat, Maharashtra, Goa and Karnataka along with two union territories Daman Diu and Lakshadweep। तो देखिए उसने कहाँ पर landfall किया था, उसने specifically गुजरात में landfall किया था, बाकी सारे जो states है वो affected states के अंडर आएंगे। क्या ये cyclone Yas? So the cyclone has been named Yas by Oman, cyclone Taute was named by Myanmar। The cyclone has been named Yas by Oman। The word Yas has originated from the Persian language and means jasmine in English. Typically, jasmine is one kind of a flower. Typically, tropical cyclones in the North Indian Ocean region, Bay of Bengal and Arabian Sea develop during a pre-monsoon and post-monsoon periods. We have already talked about this in detail in our last lecture. Please, if you have not gone through the last lecture, go and read everything about cyclone Taute, how the cyclones are produced, why the frequency has been increased in past several years. So all those details were covered in last lecture. May to June and October to November are known to produce cyclones of severe intensity that affect the Indian coasts. Classification kaise hoga? So we have already talked that based on the wind speed, IMD उसको क्लासीफाई करेगा। सो इट हैज़ बीन क्लासीफाइड एज अ वेरी सीवियर साइक्लोन। वी आर टॉकिंग अबाउट यास साइक्लोन। द इंडियन मेटेरियोलॉजिकल डिपार्टमेंट क्लासीफाइज साइक्लोन ऑन द बेसिस ऑफ द मैक्सिमम सस्टेन्ड सरफेस विंड स्पीड दे जनरेट, विच इज़ नोन एज MSW। द साइक्लोन्स आर क्लासीफाइड एज सीवियर, वेरी सीवियर, एक्सट्रीमली सीवियर एंड सुपर साइक्लोनिक स्ट्रॉम based on the different window of their wind speeds. Areas affected, so it affected the bordering regions of West Bengal and Odisha and weakened into a cyclonic storm, leaving behind a trail of destruction on the eastern coast. Okay, so kafi destruction hua hai in the coastal region of Odisha and West Bengal.
बे ऑफ बंगाल गेटिंग वार्म अप। सो देखिए, अगर हम कंपैरिजन करें बिटवीन द अरेबियन सी एंड द बे ऑफ बंगाल, सो बे ऑफ बंगाल इज मच वार्मर एंड दैट इज द की रीज़न कि वहाँ पे साइक्लोन की जो फ्रीक्वेंसी है दैट इज मोर इन कंपैरिजन टू अरेबियन सी। सो द बे ऑफ बंगाल वेयर साइक्लोन यास हैज फॉर्म्ड इज एटलीस्ट 2 degrees वार्मर देन वॉट इट इज नॉर्मल फॉर दिस टाइम ऑफ द ईयर। द नॉर्थ बे ऑफ बंगाल इज एक्सपोनेंशियली वार्म विद टेम्परेचर अप टू 32 degrees। देखिए, इतना गर्म जब ओशन होगा सो वो रिफ्लेक्ट करेगा इन फॉर्म ऑफ साइक्लोन। क्या है ट्रॉपिकल साइक्लोन? सो ट्रॉपिकल साइक्लोन इज एन इंटेंस सर्कुलर स्ट्रॉम दैट ओरिजिनेट्स ओवर वार्म ट्रॉपिकल ओशंस एंड इज कैरेक्टराइज्ड बाय लो एटमॉस्फेरिक प्रेशर, हाई विंड्स एंड हैवी रेन। कैरेक्टरिस्टिक फीचर ऑफ ट्रॉपिकल साइक्लोन इज द आई, अ सेंट्रल रीजन ऑफ क्लियर स्काइज, वार्म टेम्परेचर्स एंड लो एटमॉस्फेरिक प्रेशर। स्ट्रॉम्स ऑफ दिस type are called hurricanes in the northern Atlantic and eastern Pacific and typhoons in southeast Asia and China. They are called tropical cyclones in the southwest Pacific and Indian Ocean region and willy-willies in northwestern Australia. Ultimately, जिसको हम तूफान कहेंगे, so तूफान के अलग अलग नाम दिए गए हैं अलग अलग रीजन में। They are known as either hurricanes, typhoons, willy-willies और साइक्लोन्स। स्ट्रॉम्स, दिस कुड बी योर क्वेश्चन इन योर अपकमिंग एग्जामिनेशन, ओके, कि उसको कौन से नाम से जाना जाता है इन डिफरेंट पार्ट ऑफ द वर्ल्ड। तो ये आपको एक छोटा सा टेबल बना लीजिए व्हेन यू आर प्रिपेयरिंग अ नोट और लिख लीजिए कि नॉर्थ वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में उसको विली विलीज के नाम से जाना जाता है, पैसिफिक एंड इंडियन ओशन रीजन में उसको साइक्लोन के नाम से जाना जाता है, चाइना या साउथ ईस्ट एशिया में उसको टाइफून के नाम से जाना जाता है एंड सो ऑन। स्ट्रॉम्स रोटेट काउंटर क्लॉकवाइज इन द नॉर्दर्न हेमिस्फीयर एंड क्लॉकवाइज इन द सदर्न हेमिस्फीयर। दिस इज अगेन द इनडायरेक्ट क्वेश्चन, कैन बी आस्क्ड टू योर अपकमिंग एग्जामिनेशंस। द कंडीशंस फेवरेबल फॉर द फॉर्मेशन एंड इंटेंसिफिकेशन ऑफ ट्रॉपिकल स्ट्रॉम्स आर, क्या क्या कंडीशन मेट होगी तब जाके एक साइक्लोन बनेगा। सो लार्ज सी सरफेस विद टेम्परेचर हायर देन 27 degrees Celsius, प्रेजेंस ऑफ द कोरियोलिस फोर्स, स्मॉल वेरिएशंस इन द वर्टिकल विंड स्पीड, अ प्री एग्जिस्टिंग वीक लो प्रेशर एरिया और लो लेवल साइक्लोनिक सर्कुलेशन, अपर डाइवर्जेंस अबव द सी लेवल सिस्टम। तो ये अगर कंडीशन होगी तो आपको साइक्लोन फॉर्म होता हुआ दिखेगा। सो दिस इज ऑल अबाउट द ट्रॉपिकल साइक्लोन्स एंड दिस इज हाउ द ट्रॉपिकल साइक्लोन हैज बीन जनरेटेड। वी हैव ऑलरेडी लर्नड दिस इन अवर प्रीवियस लेक्चर्स मल्टीपल टाइम, एट द टाइम ऑफ निसर्गा, एट द टाइम ऑफ वायु, एट द टाइम ऑफ मल्टीपल अदर साइक्लोन्स। सो द फॉर्मेशन कैरेक्टरिस्टिक इज बेसिकली द सेम फॉर ऑल द अरेबियन सी एंड बे ऑफ बंगाल साइक्लोन्स। नेमिंग ऑफ ट्रॉपिकल साइक्लोन्स, अगेन दिस इज द रिविजन पार्ट फॉर अस। अकॉर्डिंग टू वर्ल्ड मेटेरियोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन गाइडलाइंस, कंट्रीज इन एवरी रीजियन आर सपोज्ड टू गिव नेम फॉर साइक्लोन्स। द नॉर्थ इंडियन ओशन रीजियन कवर्स ट्रॉपिकल साइक्लोन्स फॉर्म्ड ओवर बे ऑफ बंगाल एंड अरेबियन सी, विच आर द 13 मेंबर्स अंडर द नॉर्थ इंडियन ओशन रीजियन। दोज आर बांग्लादेश, इंडिया, मालदीव्स, म्यांमार, ओमान, पाकिस्तान, श्रीलंका, थाईलैंड, ईरान, कतार, सऊदी अरेबिया, यूएई एंड यमन। सो आईएमडी, वन ऑफ द 6th रीजनल स्पेशलाइज्ड मेटेरियोलॉजिकल सेंटर्स इन द वर्ल्ड, इज मैंडेटेड टू इश्यू एडवाइजरीज एंड नेम ट्रॉपिकल साइक्लोन्स इन द नॉर्थ इंडियन ओशन रीजन। इट इज़ एन एजेंसी ऑफ द मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस। ओके, प्रिटी मच द ऑलरेडी कवर्ड टॉपिक, सो वी विल मूव अहेड। And these are the names that we faced in past several years. So, Bay of Bengal mein kaun se cyclone aaye the? Amphan, the recent one, then Niwar, Burevi, Feni, Bulbul, Titli, Okhi, Wardha, Hudhud, Filian, Neelam and Laila.
अरेबियन सी में कौन से साइक्लोन आए थे? ताउते, निसर्गा, हिक्का, मिकानू, लुबान, चपाला, मेघ, काइला एंड फिट। सो ये हमें याद रखने हैं ये सारे नाम। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है दैट इज येलो फंगस। सो आफ्टर ब्लैक एंड वाइट फंगस जो कि कोरोना पेशेंट में रिकवर होने के बाद देखने को मिली है, सो आफ्टर ब्लैक एंड वाइट फंगस अ रीसेंट केस ऑफ येलो फंगस हैज़ बिकम अ कॉज फॉर कंसर्न। और येलो फंगस के काफ़ी सारे केसेस सदर्न पार्ट ऑफ इंडिया में धीरे धीरे बढ़ते जा रहे हैं। येलो फंगस ऑल्सो कॉल्ड म्यूकर्स सेप्टिक इनिशियली डेवलप्स बाई द प्रेजेंस ऑफ मोल्ड्स अट वन टाइप ऑफ अ फंगाई इन द एनवायरमेंट। इट मे बी प्रेजेंट विथ अननेसेसरी फेटीग, रैशेज, बर्निंग सेंसेशन ऑन स्किन एट्सेट्रा। ह्यूमिडिटी लेवल्स बिलो 30-40% कैन प्रमोट द ग्रोथ ऑफ दिस काइंड ऑफ फंगस। इट मे नॉट स्टार्ट फ्रॉम द लंग्स बट इट इन्वेड्स इंटरनल ऑर्गन्स ऑफ द बॉडी एंड अफेक्ट्स द एंटायर फंक्शनिंग। सो देखिए क्यों ये सीवियर होता जा रहा है तीनों काइंड ऑफ फंगस, ओके, ब्लैक फंगस, वाइट फंगस एंड येलो फंगस, बिकॉज ये इंटरनल ऑर्गन में इतने स्पीडीली स्प्रेड हो रहे हैं कि उसको निकालने के लिए सर्जरी तक की ज़रूरत पड़ सकती है, ओके, दवाइयाँ काम नहीं कर रही है और सर्जरी तक की ज़रूरत पड़ सकती है एंड दैट्स वाई दिस इज़ सीवियर। सो काफ़ी सारे स्टेट्स में इसको ऑलरेडी एपिडेमिक डिक्लेयर कर दिया गया है और उसके लिए जो अलग से हॉस्पिटल में वार्ड्स बनाते हैं तो वैसे अलग से वार्ड्स इसके लिए बना दिए गए हैं। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, देर आर सेवरल स्टेट्स हु आर एक्टिवली इमर्जिंग एज द हॉटस्पॉट ऑफ दिस काइंड ऑफ येलो, ब्लैक एंड वाइट फंगस। पोटेंशियल कॉजेज क्या है इसके? सो प्रोलॉन्ग्ड यूज ऑफ स्टेरॉइड्स, जो कि हम कोरोना को रिकवर करने के लिए स्टेरॉइड्स का इस्तेमाल करते हैं, तो दैट इज़ द सोर्स के जिसकी वजह से ये फंगस बढ़ता जा रहा है। सो प्रोलॉन्ग्ड यूज ऑफ स्टेरॉइड्स, कंटेमिनेटेड एनवायरमेंट, अनकंट्रोल्ड डायबिटीज, अनहाइजीनिक हैबिट्स, लेसर इम्यूनिटी एंड कॉमरबिडिटीज। द ट्रीटमेंट फॉर COVID-19 इंक्लूड स्टेरॉइड्स एंड इम्यूनो सप्रेशंस दैट लीव द बॉडी विथ वीक इम्यूनिटी। सिम्टम क्या है? सो इसके सिम्टम है वेट लॉस, रिड्यूस्ड एपेटाइट, लेथार्जी आर द कॉमन सिम्टम्स ऑफ येलो फंगस इन्फेक्शन। इफ नॉट डिटेक्टेड इन टाइम सिम्टम्स कैन बिकम मोर सीवियर इंक्लूडिंग पर्स लीकेज, संकन आइज, ऑर्गन फेलियर, स्लो हीलिंग ऑफ वूंड्स एंड नेक्रोसिस। तो अगर उसको टाइम पे डिटेक्ट नहीं किया जाता तो हो सकता है कि वो आपके इंटरनल ऑर्गन को और उनकी फंक्शनिंग को इफेक्ट करे। ट्रीटमेंट क्या है? सो टिल नाउ द ओनली नोन ट्रीटमेंट फॉर येलो फंगस इज एम्फोटेरिसिन बी इंजेक्शन, विच इज एन एंटी फंगल ड्रग ऑल्सो बींग यूज टू ट्रीट ब्लैक फंगस। प्रिवेंशन क्या है? मेंटेनिंग हाइजीन, नॉट कंज्यूमिंग स्टेल फूड, कीपिंग द ह्यूमिडिटी इन द रूम इन चेक एट्सेट्रा। सो दीज आर सम काइंड ऑफ प्रिवेंशन दैट वी कैन फॉलो। ओके, चलिए, ब्लैक फंगस क्या था? सो म्यूकर माइकोसिस, प्रीवियसली नोन एज जिगोमाइकोसिस एंड समटाइम्स टर्म्ड एज ब्लैक फंगस, इज जनरली स्प्रेड बाई ब्रीदिंग इन, ईटिंग फूड कंटेमिनेटेड बाई और गेटिंग स्पोर्स ऑफ मोल्ड्स ऑन द म्यूकोरेल्स टाइप इन एन ओपन वूंड। वाइट फंगस और कैंडिडाइसिस इज अ फंगल इन्फेक्शन कॉज्ड बाय अ यीस्ट कॉल्ड कैंडिडा। नेक्स्ट टॉपिक इज वीर सावरकर जयंती। ऑन 28th ऑफ मे इंडिया पेड ट्रिब्यूट टू द फ्रीडम फाइटर विनायका दामोदर सावरकर ऑन हिज बर्थ एनिवर्सरी। ही वॉज एन इंडियन इंडिपेंडेंस एक्टिविस्ट, पोलिटिशियन, लॉयर एंड राइटर। ही वॉज ऑल्सो नोन स्वतंत्रता वीर सावरकर। तो उनकी रिसेंटली हमने बर्थ एनिवर्सरी देखी और पूरे देश में उसको सेलिब्रेट किया गया। सो दिस इज द टॉपिक रिलेटेड टू योर हिस्ट्री सब्जेक्ट, यू मस्ट नो दिस, राइट? सो बर्थ उनका हुआ था 28th ऑफ मे 1883 इन भागूर, अ विलेज नियर नाशिक इन महाराष्ट्र। रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशंस एंड वर्क, तो उन्होंने कहाँ कहाँ काम किया वो हमें देखना है। सो फाउंडेड अ सीक्रेट सोसाइटी कॉल्ड अभिनव भारत सोसाइटी, went to the United Kingdom and was involved with organizations such as India House and the Free India Society.
ही वॉज द प्रेसिडेंट ऑफ हिंदू महासभा फ्रॉम 1937 टू 1943. सावरकर रोट अ बुक टाइटल्ड द हिस्ट्री ऑफ द वॉर ऑफ इंडियन इंडिपेंडेंस इन विच ही रोट अबाउट द गोरेला वॉरफेयर ट्रिक्स यूज्ड इन 1857 सेपॉय म्यूटिनी. दोनों ने उस बुक में पूरा एक समरी उसका दिया हुआ है, डिटेल्ड समरी कि कैसे गोरेला वॉरफेयर को यूज़ किया गया था. ही ऑल्सो रोट द बुक हिंदुत्व हु इज हिंदू. तो ये भी आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है बिकॉज इट इज द बर्थ एनिवर्सरी इज रिसेंटली सेलिब्रेटेड. ट्रायल एंड सेंटेंसेज, उनको काला पानी की सजा दी गई थी, उनको अंदमान निकोबार में रखा गया था. वी ऑलरेडी नो कि उनको सेल्यूलर जेल में रखा गया था. अरेस्टेड इन 1909 ऑन चार्जेस ऑफ प्लॉटिंग एन आर्म्ड रिवोल्ट अगेंस्ट द मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म. अरेस्टेड इन 1910 फॉर हिज कनेक्शन विद द रिवोल्यूशनरी ग्रुप इंडिया हाउस. वन ऑफ द चार्जेज ऑन सावरकर वॉज abetment of murder of Nashik collector Jackson and the second was waging a conspiracy under the Indian Penal Code 121A against the King Emperor. Following the two trials, Savarkar was convicted and sentenced to 50 years imprisonment, also known as Kalapani, and transported in 1911 to the cellular jail in Andaman and Nicobar Island. डेथ कब हुई थी उनकी? सो ही डाइड ऑन 26th of February 1966 ड्यू टू दी फास्टिंग ऑन हिज ओन विश ऑफ डेथ. ओके, सो वी हैव ऑलरेडी टॉक्ड अबाउट दिस कि उनको सेल्यूलर जेल में रखा गया था. क्यों? क्योंकि उनको काला पानी की सजा दी गई थी. एंड दीज आर सम एक्स्ट्रा स्टफ फॉर यू. अभिनव भारत सोसाइटी क्या है, इंडिया हाउस क्या है, फ्री इंडिया सोसाइटी क्या है, एंड हिंदू महासभा क्या है, वी ऑलरेडी गॉन थ्रू through these topics in your history subject. So this is just a pinch of revision for you guys. So this was your today's lecture. I hope you have understood each and every topic. If you have any doubt, please contact me and we will clear your doubts. Till then, stay home, stay safe, stay happy. Thank you.